लो जी, चलो आज के लंच बॉक्स लगा लेते हैं। तो थाली मैंने यहाँ पे रेडी करके रखा है। तो ये गोभी आलू की मसाले वाली मैजिक मसाला डाल करके जो ड्राई सब्जी बनती है वही सब्जी है। उसके बाद बिरयानी है, नमकीन वाली बिरयानी है। यहाँ पे आंवले की खटमिट्ठी है। आंवले की खटमिट्ठी बहुत ही हेल्दी है और बहुत ही टेस्टी है, लाजवाब है। क्रिस्पी पराठा है। तो चौकोन पराठा आज मैंने बनाया है, क्योंकि चौकोन पराठा बहुत फूला फूला अच्छा बनता है। और हाँ, यहाँ पे खीर है, रसमलाई वाली खीर, पटाली गुड़ की, खजूर की, गुड़ की। तो प्रॉपर लंच की थाली मैंने यहाँ पे लगा दिया है। आज के लंच बॉक्स में है पराठे, बिरयानी, गोभी आलू की मैजिक मसाले वाली सब्जी, खटमिट्ठी और डेजर्ट में है खीर। तो देर किस बात की, बनाओ, खाओ और सबको खिलाओ।